अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं फ़ारूक हूँ और आप देख रहे हैं फ़ारूक ऑटो इलेक्ट्रीशियन यूट्यूब चैनल। तो गाड़ी मेरे पास आई थी, एक फ़ॉल्ट, तो मैंने उसका हल कर दिया, ठीक है। लेकिन वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं आपको उस फॉल्ट के बारे में बता दूं। वो जो फ़ॉल्ट है ना, वो हज़ारों गाड़ियों के साथ आया है, ठीक है। अब उस फॉल्ट का क्या होता है उस फॉल्ट में कि, और मैं स्लो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कस्टमर्स ने मुझे कहा है, मतलब जो चैनल देखते हैं उन्होंने मुझे कहा है कि यार अपना स्लो बोला करें, आप बहुत तेज़ बोलते हैं तो हमें आधी बातें समझ नहीं आती, हम बार बार रिवर्स करके देखते हैं। तो इसलिए मैं थोड़ा स्लो बोल रहा हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अच्छा, अब मसला क्या है? मसला ये है कि गाड़ी मेरे पास आई है, वो कह रहा है कि जब मैं गाड़ी आधा घंटा खड़ा करता हूँ तो गाड़ी की स्टार्टिंग लंबी हो जाती है। तो मतलब आधा घंटा खड़ा करो, पौना घंटा खड़ा करो, या सुबह को सलफ़ मारो तो गाड़ी बहुत लंबा सलफ़ लेती है। तो अभी इसमें क्या मसला था? इसका मसला था फ्यूल पंप का। अभी मैं आपको बताता हूँ फ्यूल पंप में क्या मसला होता है और आप बाहर रख के फ्यूल पंप को कैसे चेक कर सकते हैं। मतलब ये नहीं कि गाड़ी आई है और आप कहेंगे ठीक है आधा घंटा खड़ी कर दें गाड़ी और उसके बाद हम देखेंगे कि क्या मसला है। ऐसे नहीं, आप मौके पे पंप चेक कर सकते हैं। पंप चेक करने का आसान तरीन तरीका बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो ये फ्यूल पंप है, ठीक है। इसमें 3 पाइप होते हैं। ये तो आपको पता है पर्जुवाल का पाइप है, ये टैंकी वाले ढक्कन के साथ लगता है, और ये पेट्रोल पाइप है, ठीक है। अब फ्यूल पंप चेक करने का जो सबसे आसान तरीका वो ये है कि आप यहाँ पे एक पाइप लगाएं जहाँ से पेट्रोल बाहर आ रहा है। यहाँ पे एक पाइप लगा के आप इसको बैक फूंक मारेंगे, तो अगर तो फूंक जा रही है अंदर तो समझो आपका पंप ख़राब है, ठीक है। और अगर अंदर नहीं जा रही, होल्ड कर रही है, तो फिर आपका पंप ठीक है, फिर इसकी वजह से आपकी स्टार्टिंग लंबी नहीं होगी, ठीक है। अभी जो हमारे पास गाड़ी आई थी, हमने आधा पौना घंटा बाद उसको जब चेक किया है, उसके फ्यूल पंप का पाइप उतार के, तो उसमें प्रेशर था ही नहीं। जब आप पाइप उतारो तो प्रेशर उछल के जाना चाहिए बाहर। अच्छा, तो इसका पाइप उतारा हमने, इसमें फ्यूल नहीं आ रहा था, ठीक है। तो अब फ्यूल क्यों नहीं आ रहा था? अब मैंने आपको बताया यहाँ पे आपने पाइप लगाना है, उसको रिवर्स ऐसे फूंक मारेंगे अंदर। अगर तो फूंक नीचे जा रही है फिर तो आपके पंप का मसला है, और अगर फूंक नीचे नहीं जा रही फिर आपका फ्यूल पंप जो है वो प्रेशर होल्ड कर रहा है, ठीक है। और इसके बाद ना इसमें एक वाल होता है। लोग समझते हैं कि ये जो वाल है ना, ये अक्सर आपने पंप में देखा होगा कि ये वाल जो है ये फ्यूल प्रेशर को होल्ड करता है। ऐसा नहीं है, ये फ्यूल प्रेशर को होल्ड नहीं करता। अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप फ़र्ज़ करें आपकी गाड़ी स्टार्ट है, गाड़ी खड़ी है 1000 RPM पे आइडल पे, ठीक है। तो लेकिन फ्यूल पंप का तो 12 वोल्ट मिल गया ना, वो प्रेशर बना रहा है, लेकिन आप रेस नहीं दे रहे, गाड़ी स्लो खड़ी है, अभी इसको इतना फ्यूल नहीं चाहिए। तो जब प्रेशर बनेगा उसका, तो उसका पाइप भी फट सकता है, ठीक है, इंजेक्टर फट सकते हैं, क्योंकि इनका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। नॉर्मल गाड़ी का 60+ होना चाहिए, 60+ इतना होता है तकरीबन, लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा तो नहीं होता, लेकिन इतना होता है कि पाइप वगैरह फाड़ सकता है। तो अब पाइप फटने से बचाने के लिए ये इसके रास्ते में ये वॉल लगा होता है। जब प्रेशर बढ़ता है, ठीक है, तो ये स्प्रिंग नीचे आता है, ये खुल जाता है, तो जो फालतू पेट्रोल होता है ना वो यहाँ से टंकी में गिर जाता है, ठीक है। ये 2-3 चीज़ें होती हैं फ्यूल पंप में। और फ्यूल पंप का इसका रिंग नहीं लीक होना चाहिए, जो पंप के अंदर लगता है ना रिंग, ये देखें ना, ये एक और पंप है, मैं दिखाता हूँ। इसके ऊपर एक रिंग आएगा, अगर इसका रिंग नहीं लगा होगा यहाँ पे रिंग, तो यहाँ से भी फ्यूल लीक होता रहेगा, फिर भी आपकी गाड़ी की स्टार्टिंग नहीं ठीक होगी, पिक नहीं ठीक होगी, गाड़ी सही मज़ा नहीं देगी, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो ये ज़रूरी हैं। बाकी मैंने आसान तरीन तरीका आपको बता दिया है कि जहाँ से फ्यूल आ रहा है वो पाइप उतारें आप, ठीक है। पाइप उतारने के बाद आप इसको जब देंगे ना, यहाँ पाइप लगा के इसको मारेंगे फूंक। अगर आप फूंक मार रहे हैं तो वो अंदर जा रही है, तो समझें आपका पंप के अंदर एक वॉल लगा होता है, वो वॉल ठीक नहीं है, ठीक है। अगर फूंक अंदर नहीं जा रही तो आपके पंप का वॉल ठीक है, मतलब वो प्रेशर होल्ड कर सकता है। इसके अंदर ना, ये देखें, मैं दिखाता हूँ आपको, ध्यान से देखना अभी ज़रा। ये इसके अंदर वॉल होता है, इसका तो निकाला हुआ है किसी ने। इसके अंदर एक वॉल होता है, ठहरो मैं निकाल के दिखाता हूँ। ये देखें, ये इसमें से मैंने निकाला है, ठीक है। और इसके अंदर वॉल होता है, ये वॉल है इसके, ठीक है। ये इसके नीचे होता है वॉल, ऐसे,
अगर इसका प्रेशर जा रहा है, मतलब ये वाल आपका ख़राब हुआ, ये मिलते नहीं है ना, मतलब मोटर ही चेंज करनी पड़ेगी आपको। अगर ये वाल आपका ख़राब हुआ, रबड़ ख़राब हुई, इसमें रबड़ का है और बाकी काफ़ी गाड़ियों में लोहे का भी होता है, तो अगर ये वाल ख़राब हुआ तो गाड़ी पेट्रोल उतार जाएगी। तो ये मसला है, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी मेरी वीडियो की और मेरे वीडियो बनाने के मकसद की। तो अब तक के लिए इतना ही, दुआओं में याद रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।